नया ब्लूटूथ आया है वो अगर अच्छा होगा तो मैं लूँगा, तो ताकि जब भी मैं और दीपा बाहर गाँव जाएं बाइक पर तो बातें कर सके, गाने सुन सके। और इसमें ज़्यादा ज़रा भी चिल्ला कर भी बोला ना मैं तो इतनी आवाज़ फटती है ना, फिर वो मज़ा ही नहीं आता। नॉइज़ रिडक्शन करना पड़ता है, कितने नखरे करने पड़ते हैं, उसके बाद एक प्रॉपर वीडियो तैयार होता है। तो अभी मैं जा रहा हूँ सराभाई मोटर्स में, और ये यहाँ पर हेलमेट का जो वाइजर है प्रॉपरली बंद नहीं हो रहा, वो ठीक करवाना है, क्लीन करवाना है। उसके बाद मुझे मेट्रो के लिए माउंट भी मूव करना है। चलो सिग्नल खुला है, अदरवाइज जहाँ एक बार आप कोई भी सिग्नल पे खड़े हो गए ना, रेड सिग्नल दिखा ना, उसके बाद हर एक सिग्नल पर आपको रेड सिग्नल ही मिलेगा। रास्ते में खड़ी कर देते हैं ये लोग यार। चलो चलो चलो। रॉन्ग साइड। ये सिग्नल पे भाई कितना स्लो चला रहा है, निकलो फटाफट वरना बंद हो जाएगा। फालतू का चालान आ जाएगा, मेमो आ जाएगा घर पे। अभी नेटफ्लिक्स पे मैं एक सीरीज देख रहा हूँ, वेब सीरीज सिंगल पापा। बहुत ही मस्त वेब सीरीज है, देखने लायक है, जरूर देखना आप। कुणाल खेमू है इसमें, जो चाइल्ड कैरेक्टर में आया था हम है राई प्यार के में, और प्राजक्ता कोहली है इसमें, बहुत ही मस्त एक्टिंग की है। साफ सुथरी इमोशनल वेब सीरीज है। आ गया भाई, कितने दूर जाना है। चलो अभी चलते हैं अंदर। पुल से आगे आ गया, पहली बार ऐसा हुआ। तो अभी मैंने इसमें इंटरकॉम अभी दबाया, नहीं इंटरकॉम नहीं, ये तो ब्लूटूथ है। इसमें गाने सुन सकते हैं और बात कर सकते हैं पीछे जो भी बैठा है। तो क्या दीपा जब भी पीछे बैठेगी तो अच्छे से हम दोनों बात कर पाएंगे इसमें, वरना तो चिल्ला चिल्ला कर बात करनी पड़ती है, फिर भी सुने नहीं देता एक दूसरे को। तो अभी मैं 2 हेलमेट लेकर जा रहा हूँ ये ब्लूटूथ डलवाने के लिए, क्योंकि ब्लूटूथ कैसे फिट करते हैं ना मुझे नहीं आता, उस बंदे को ये आता है जो वहाँ पे काम करता है। और मैं और दीपा फिर बाइक पे जब भी जाएंगे तो आराम से बात कर पाएंगे और गाने सुन पाएंगे, तो ये ज़्यादा अच्छा रहता है। वरना क्या होता है कि बहुत हवा आती है और हम एक दूसरे की बात समझ ही नहीं पाते, सुन ही नहीं पाते, एकदम बाइक धीरे करनी पड़ती है, उसके बाद बात कर सकते हैं। जब भी आप कार स्टार्ट करो ना, पहले देख लो कि आरपीएम कितना हाई है, वो नीचे आए ना उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करो, चलाओ। उसके बाद तब तक वेट करो, ये आवाज़ अपने आप कम हो जाएगी। जो भी आरपीएम की आवाज़ आ रही है ना, ये तो ये कांटा नीचे उतरे उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करो, मतलब चलाना। इससे एक्चुअली क्या होता है कि ये ऑयल ना सब जगह पूरा
मिक्स हो जाता है, सब जगह फैल जाता है। उसके बाद एकदम स्मूथली गाड़ी चलती है और प्लस एवरेज भी ज़्यादा आती है, पेट्रोल कम खाती है। देखो आवाज़ नीचे हुई, कांटा नीचे आया। ये इनिशियल लेवल पे जब कांटा आ जाए उसके बाद ही गाड़ी स्टार्ट करो। देखो भाई फुल ट्रैफिक और मैं रिटर्न आऊंगा ना तो इससे डबल ट्रैफिक मिलेगा आपको। ये है 1648 जो रिक्शा के पीछे ये जो नंबर लिखा है ना, ये वाला। तो इसका मुख्य कारण ये है कि रिक्शा वाला कोई भी बदतमीजी करे या कुछ भी करे तो नीचे पुलिस हेल्पलाइन दी हुई है 112। तो इस पर जब भी कॉल करेंगे कोई भी और कंप्लेंट करेंगे तो सीधा ये रिक्शा वाले को कनेक्ट कर देगा और पुलिस तुरंत आ जाएगी। तो इसलिए सिटी के सभी रिक्शा वालों के पीछे ये नंबर दिया गया है फॉर द सेफ्टी। तो बच्चे अभी छूट रहे हैं स्कूल से और हम ट्रैफिक में फंसे पड़े हुए हैं। फुल ट्रैफिक भाई, खतरनाक ट्रैफिक है यहाँ पे। देखो पूरा ब्रिज भर गया है, जबरदस्त ट्रैफिक। मौका मिल गया मेडिकल के नाम पे छुट्टी पे 2 दिन। अच्छा ऐसा है। मैं एक्स्ट्रा काम पे दिखा था 2-3 दिन पहले। अच्छा मेरे को लगा कोई सरकाज़म में बोल रहा है इसको, मेरे को गोरिल्ला लगी थी। नहीं गरीला भी है वो बाहर यहाँ वही ऐसे भालू चीता ये सब
जामुन। ठीक है मस्त। और ज़्यादा थोड़े पैसे आ जाएंगे उसके बाद इंटरकॉम भी कर लेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग से हम कनेक्ट कर पाएंगे। इसमें क्या है कि 2 जनों से कनेक्ट हो पाएगा, जिसका कॉल चल रहा है उसी का, तो इट्स ओके।